मर जाएगा। मुझे मदद नहीं चाहिए, मैं संभाल लूँ। हाथ दिख रहा है, खुद को तो संभाल नहीं पा रही, इसीलिए तुम दोस्ती के लायक नहीं हो। ये मैं ना तो छुपी रुस्तम निकली और मैं सालों से इसे बस एक सीधी सादी सिंगर समझता रहा। Maybe you should pull the fucking trigger.